बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिचकी का इलाज। बाज़ मरतबा हिचकियाँ इस कदर आती हैं कि आदमी के सीने में दर्द होने लगता है और वो हद से ज़्यादा परेशान हो जाता है। हिचकी बंद करने के लिए 1 गिलास पानी 3 सांस में पिएं और हर सांस में 7 मरतबा या हफीज़ पढ़ें। इंशाअल्लाह ताला हिचकी आना बंद हो जाएगी।